दोस्तों आपने सांप को अपनी केचुली उतारते हुए तो जरूर देखा होगा, लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि सांपों के लिए केचुली उतारना कितना मुश्किल होता है। देखो, केचुली उतारने के लिए सांप सबसे पहले एक सुनसान जगह पर चला जाता है और कई दिनों तक खाना पीना भी छोड़ देता है। फिर वो अपने जबड़े के पास पत्थर या किसी नुकीली चीज से रगड़ कर कट लगा लेता है, जिसमें उसे काफी ज्यादा दर्द का सामना भी करना पड़ता है। और कट लगाने के बाद वो अपने आसपास की चीजों जैसे पेड़, पत्थर या फिर किसी चीज से अपने शरीर को रगड़ रगड़ कर पूरी केचुली को उतार लेता है। फैक्ट नंबर 2, क्या आपको पता है कि जब ड्रैगन फ्लाई मेटिंग करते हैं तो उनकी पूंछ एक सुंदर दिल का आकार ले लेती है। फैक्ट नंबर 3, मगरमच्छ बूढ़े हो जाने पर भी अपने पुराने दांतों को बदलकर नए दांत उगा लेते हैं। फैक्ट नंबर 4, डॉल्फिन सोते समय हमेशा अपनी एक आंख खुली रखती है। फैक्ट नंबर 5, एक एडल्ट शेर का वजन 200 किलो से भी ज्यादा होता है और इसकी लंबाई 7 से 8 फीट तक हो जाती है। वैसे क्या आपको भी शेर पसंद है? कमेंट करके जरूर बताना।